घर में अगर कोई खर्राटे लेता है तो उसकी नींद कमज़ोर तो होती ही है, और आसपास वाले जो लोग हैं वो भी बेचारे सो नहीं पाते हैं। तो ऑलमोस्ट घर में एक पर्सन होता ही है। करना क्या है, इस तरह से बैठ जाएं, दोनों हाथों की पोजीशन देखें और कान को इस तरह से बंद करेंगे, पीछे हाथ लॉक कर देंगे लाइक दिस, और इनहेल करते हुए सर को ऊपर की तरफ उठाएंगे और फिर हमिंग साउंड करेंगे। बोलिएगा जिसको खर्राटे आते हैं रात को सोने से पहले 10 बार कर ले। ऐसे क्या होगा, उनके पैसेज खुल जाएंगे और ये बहुत रिस्की होता है। राधे राधे।